आरी उम्रे गवा दी दुख में ये कोन्या सुख का सास तन सर्दी गर्मी चौमासे में वो पड़े कष्ट के काम तन रोज सवेरे घर से लकड़े हो जाती है शाम तन आधी रात आड़ के सोया आधी रात आड़ के सोया और उठा पर के तड़के जमींदार तेरा अन्नदाता तेरा हाल देख